Hello everyone, welcome to my channel all about biology, and today we will discuss about Funaria. So firstly we will discuss about the systematic position of Funaria. It comes under division Bryophyta, class Bryopsida, subclass Bryidae, order Funeriales, family Funeriaceae, genus Funaria. So Funaria is basically a bryophyte that grows in close tufts on damp and shady walls, rocks and tree trunks. It basically prefers alkaline soil. And Funaria hygrometrica is the best known species of the genus. So Funaria एक ऐसा bryophyte है जो कि ग्रुप्स में ग्रो करता है डैम्प और शेडी वॉल्स के पास, रॉक्स या ट्री ट्रंक्स के पास, और ये बेसिकली प्रेफर करता है बेसिक सॉइल यानी कि एल्कलाइन सॉइल. फ्यूनेरिया हाइग्रोमेट्रिका एक ऐसा जीनस है जो कि बेस्ट नोन वेल नोन स्पीशीज है. अब हम लोग बात करते हैं मैच्योर गैमेटोफाइट की. सो बेसिकली द मैच्योर गैमेटोफाइट ऑफ फ्यूनेरिया कंसिस्ट ऑफ अ लीफी एक्सिस और अ स्टेम दैट इज अटैच टू द सबस्ट्रैटम बाय मीन्स ऑफ राइजॉइड्स. द एक्सिस और द स्टेम इज 1 to 3 सेंटीमीटर इन हाइट एंड इट इज ब्रांच्ड. द एक्सिस इज कवर्ड विथ स्पायरली अरेंज्ड लीव्स एंड द लीव्स बेसिकली क्राउड एट द एपेक्स एंड फॉर्म अ बड लाइक हेड. लीव्स आर सिंपल सेसाइल दैट इज विदाउट अ पीटियोल, ओवेट एंड हैव अ ब्रॉड बेस एंड पॉइंटेड एपेक्स. दे हैव अ डिस्टिंक्ट मिडरिब. एट द बेस मैनी सिलेंडर मल्टी सेलुलर राइजॉइड्स आर प्रेजेंट विथ ऑब्लीक सेप्टा. एंड वॉट इज द फंक्शन ऑफ दीज राइजॉइड्स? दीज राइजॉइड्स बेसिकली हेल्प इन एंकरेज एंड एब्जॉर्प्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स एंड वाटर टू हेल्प द ग्रोथ ऑफ प्लांट. सो बेसिकली जो मैच्योर गैमेटोफाइट है फ्यूनेरिया का वो लीफी है. इट कंसिस्ट ऑफ अ स्टेम ऑन विच लीव्स आर अरेंज्ड स्पायरली. लीव्स आर बेसिकली सिंपल ससाइल ओवेट. दे हैव अ पॉइंटेड एपेक्स एंड दे हैव अ डिस्टिंक्ट मिडरिब. ओके एंड एट द बेस ऑफ द स्टेम दे हैव स्मॉल हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स कॉल्ड एज द राइजॉइड्स. और वो राइजॉइड्स में ऑब्लिक सेप्टा प्रेजेंट होते हैं जो कि बेसिकली एंकरेज और एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं. सो दैट इज बेसिकली द स्ट्रक्चर ऑफ द मैच्योर गैमेटोफाइट इन केस ऑफ फ्यूनेरिया. Now this one is basically the structure of external structure of Funaria. As you all know that bryophyte basically have two phases, a gametophyte phase and a sporophyte phase. So in this case this is also there. So this one is the gametophyte and this one is the sporophyte of the plant. The gametophyte basically consists of an axis or a stem on which leaves are spirally arranged. The leaves basically aggregate at the base to form bud-like structure. And at the base we have a branched thin multicellular rhizoids. The rhizoids are basically with oblique septa and the leaves in this case are simple sessile that is without a petiole. They have a broad base and a pointed apex and midrib is also there. So this one is basically the gametophyte of the Funaria and over it a sporophyte of Funaria is attached, which is basically foot seta and a capsule which is covered with a thin calyptra which is the covering of the capsule that protects the capsule. So this is the basically structure of external structure of Funaria and its basic components. Now we will discuss about the internal structure in the case of stem as well as in the case of leaf. So firstly the axis or the stem consists of three basic regions, that is the epidermis, the cortex and the central cylinder. The epidermis is elongated chlorophyllous cells without a stomata or a pore. So epidermis is the outermost layer of the stem that consists of chlorophyllous green cells that is without a stomata or a pore. Next to the epidermis is a layer of parenchymatous cells which is the cortex, and the central portion is occupied by the dead cells that basically lack protoplasm and they help in conduction of water and nutrients. So in the case of stem we have three different regions. The outer one is the epidermis with chlorenchymatous cells, chlorophyllous cells,
Then next to it is the cortex with parenchymatous cells, and the central one is the central cylinder with dead cells that basically helps in conduction of water and nutrients. So that is basically the structure of the stem. So stem ke case mein hame teen basic structures, teen basic parts hain. First hai outer epidermis jo ki single layered hai, chlorophyllous hai without a stomata or a pore. Next to epidermis is the cortex which is made up of parenchymatous cells, and in the center we will have a central cylinder that is composed of dead cells that basically helps in conduction of water and nutrients. So that is the stem of the funaria. So this one is basically the transverse section of the stem of funaria, and as I have told you earlier that it basically consists of three different regions. First one is the outer epidermis that consists of chlorophyllous cells that is without a stomata or a pore. Next to it is a parenchymatous cortex which is composed of thin walled cells, and the central portion is occupied by a central cylinder which is composed of dead cells that lack protoplasm, and they basically help in the conduction of water and nutrients. So that is basically the transverse section of the stem in the case of funaria. So funaria ke case mein humne teen different regions dekhe the, epidermis, cortex and central cylinder. So epidermis outer thin walled cells se milke bana hai, chlorophyllous cells hai jisme ki stomata aur pore absent hai. Epidermis ke baad thin walled parenchymatous cells hai jo ki cortex hai, aur center mein central cylinder present hai jo ki thick walled dead cells se milke bana hai. Protoplasm is absent in this case, and ये बेसिकली वाटर और न्यूट्रिएंट्स के कंडक्शन में हेल्प करते हैं. सो ये ट्रांसवर्स सेक्शन है स्टेम का. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ द लीफ इन केस ऑफ funaria. So basically the leaf is composed of single layer of thin walled cells that are rich in chloroplast. These cells perform the main photosynthetic tissue of the gametophyte. So basically the leaf consists of single layered of thin walled cells that are rich in chloroplast, so they perform photosynthesis. And the leaf consists of a midrib which is composed of thick narrow cells that basically helps in conduction of nutrients. So stomata is absent in this case also. सो फ्यूनेरिया के केस में जो लीफ है वो सिंगल लेयर्ड सेल से मिलके बनी है जो कि क्लोरोप्लास्ट में रिच है. उनमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है, और जैसा कि क्लोरोप्लास्ट ज़्यादा अमाउंट में प्रेजेंट है तो लीफ बेसिकली फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी परफॉर्म करेगी. तो सबसे ज़्यादा पोर्शन जो फ्यूनेरिया का फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करता है वो है लीफ. और जो मिडरिब लीफ में प्रेजेंट है वो बेसिकली थिक नैरो सेल से मिलके बनी है जो कि बेसिकली न्यूट्रिएंट्स के कंडक्शन में हेल्प करते हैं. स्टोमेटा इस केस में एब्सेंट है. So that is basically the structure of the leaf, the TS of the leaf, that basically consists of single layer of cells that are rich in chloroplast, and the leaf have a central midrib that is composed of thick cells that helps in conduction of water and nutrients. So basically leaf mein agar hum dekhe, vertical section hai ye leaf ka, leaf ke vertical section mein agar hum dekhe to hume thin walled cells dekhne ko milenge jo ki jinme क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है, और सेंटर में एक मिडरिप प्रेजेंट है. मिडरिप थिक वॉल सेल से मिलके बनी है जो कि बेसिकली कंडक्शन में हेल्प कर रहे हैं, वाटर और न्यूट्रिएंट्स के कंडक्शन में हेल्प करते हैं ये. सो ये इंटरनल स्ट्रक्चर है फ्यूनेरिया की लीफ का. So now we will discuss about reproduction in the case of funaria. Reproduction in the case of funaria takes place by two methods. The first one is the vegetative reproduction, and the second one is the sexual reproduction. So vegetative reproduction in the case of funaria takes place by different methods, like the first one is the fragmentation of the primary protonema. So basically the spore germinates and it will give rise to a primary protonema, and the primary protonema bears
their birds. So whenever there is accidental fragmentation of the protonema, it will break down into small fragment, and each fragment of the protonema containing bud will give rise to a erect gametophore. सो फ्यूनेरिया के केस में जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन होता है वो डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स के थ्रू होता है, जैसा कि पहला है फ्रैगमेंटेशन ऑफ प्राइमरी प्रोटोनीमा. जैसा कि आपको पता है कि स्पोर फॉर्मेशन के बाद स्पोर जब जर्मिनेट करता है तो उससे प्राइमरी प्रोटोनीमा का फॉर्मेशन होता है, और उस प्राइमरी प्रोटोनीमा में कुछ बर्ड लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं. जब वो प्राइमरी प्रोटोनीमा ब्रेक हो जाती है एक्सीडेंटली या फिर सब केसेस की वजह से, सो हर पार्ट प्रोटोनीमा का जिसमें बड प्रेजेंट है वो एक इरेक्ट गैमेटोफोर का फॉर्मेशन कर सकता है. द सेकेंड वन इज द सेकेंडरी प्रोटोनीमा दैट अकर इन द केस ऑफ इंजर्ड राइजॉइड्स स्टेम्स और लीव्स. सो बेसिकली वेन एवर देयर इज एन इंजरी ऑन राइजॉइड्स स्टेम्स और लीव्स अंडर द फेवरेबल कंडीशंस, इट विल गिव राइज टू अ सेकेंडरी प्रोटोनीमा दैट कंटेन बर्ड्स. And that secondary protonema due to accidental fragmentation will give rise to a gametophyte. So, funeria के केस में secondary protonema के through भी vegetative reproduction हो सकता है. जब rhizoids stem या leaf में injury होती है favorable conditions में, तो secondary protonema का formation होता है जिसपे birds present होते हैं. फिर अगर सेकेंडरी प्रोटोनीमा फ्रैगमेंट्स में ब्रेक हो जाती है एक्सीडेंटली या फिर कुछ कारणों की वजह से, तो हर प्रोटोनीमा का पार्ट जिस पे वो बर्ड प्रेजेंट है वो एक गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन कर सकती है. द थर्ड वन इज़ द जेमी. सो द टर्मिनल सेल ऑफ द प्रोटोनीमा अंडर द केस ऑफ अनफेवरेबल सिचुएशन विल फॉर्म अ मल्टी सेलुलर ग्रीन बॉडीज विच आर कॉल्ड एज जेमी. This gemma basically remains dormant and is attached to the parent plant, but during the unfavorable conditions. But on return of favorable conditions, it gets detached from the parent plant and it gets germinate to form a erect gametophore. So vegetative reproduction funeria में gemma के through भी होता है. जो protonema का terminal cell है उससे gemma का multicellular gemma का formation होगा. Gemma parent plant से तब तक अटैच्ड रहता है जब तक अनफेवरेबल कंडीशंस हैं. जैसे ही फेवरेबल कंडीशंस आती हैं जेमा पैरेंट प्लांट से डिटैच हो जाता है, और उसके बाद उससे एक इरेक्ट गैमेटोफोर का फॉर्मेशन होता है. द नेक्स्ट वन इज द बाइबल्बिल्स. सो दीज आर सिमिलर टू जेमी बट दे डेवलप ऑन राइजॉइड्स एंड डिवाइड ऑफ क्लोरोप्लास्ट. सो जेमी बेसिकली कंटेन्स क्लोरोप्लास्ट, बट बल्बिल्स develop on rhizoids and they are devoid of chloroplast. So it grows on new into a new plant when detached from the parent plant. So bulbils are similar to the gemmae, but they have a difference, like they don't have a chloroplast and they develop on the rhizoids. सो फ्यूनेरिया के केस में बुलबिल से भी वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन हो सकता है. उस केस में बेसिकली ये प्रेजेंट होते हैं rhizoids पे और इनमें क्लोरोप्लास्ट एब्सेंट होता है. ये पेरेंट प्लांट से डिटैच होने के बाद न्यू प्लांट का फॉर्मेशन करते हैं. Now we will discuss about the vegetative reproduction by means of apospory. So apospory is the formation of gametophyte from the sporophyte without spore formation. Apospory का मतलब है gametophyte का formation sporophyte के सेल से, बट स्पोर का फॉर्मेशन नहीं होगा वहाँ पे. जबकि जो नॉर्मल केस है उसमें जब भी स्पोर जर्मिनेट करता है उससे गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन होता है, बट एपोस्पोरी के केस में स्पोर का फॉर्मेशन नहीं होगा, उसके बावजूद गैमेटोफाइट का फॉर्मेशन होगा. सो किस तरीके से होगा? एनी स्टेराइल सेल ऑफ द स्पोरोफाइट विल गिव राइज टू अ प्रोटोनीमा, and that protonema will give rise to a gametophore that will produce antheridium and the archegonium and the gametes, that is the antherozoids, as well as the egg which is formed from this gametophore will be diploid.
and the fusion of the diploid antherozoid and the diploid egg will lead to the formation of a 4N zygote. So in this condition, the sporophyte is sterile and is not able to form spores. So, apospory is a condition of vegetative reproduction in which there is formation of a protonema from any sterile cell of the sporophyte that leads to the formation of a gametophore, which will give rise to diploid gametes, that is diploid antherozoid and diploid egg. The fusion of both will lead to the formation of a 4N zygote, which will develop into the sporophyte, but it will not be able to form spores. So apospory ek aisi condition hai jisme कोई भी स्टेराइल सेल स्पोरोफाइट का प्रोटोनीमा का फॉर्मेशन करता है, जिससे गैमेटोफोर का फॉर्मेशन होगा, और उस गैमेटोफोर पे जो एंथ्रीडिया और आर्चिगोनिया बनेंगे वो डिप्लॉइड होंगे. उनसे जो गैमेट्स बनेंगे उनका वो डिप्लॉइड होंगे. उनका जो फ्यूजन होगा उसके बाद 4N जाइगोट बनेगा, जिससे स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन तो हो जाएगा बट इस टाइप के स्पोरोफाइट स्पोर्स नहीं बना पाते हैं, वो स्टेराइल होते हैं. सो ये भी एक कंडीशन है वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की. सो फ्यूनेरिया के केस में वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन डिफरेंट डिफरेंट मेथड से होता है, जैसे कि फ्रैगमेंटेशन ऑफ द प्राइमरी प्रोटोनीमा, बाय सेकेंडरी प्रोटोनीमा, बाय जेमी, बाय बल्बिल एंड बाय एपोस्पोरी. सो दीज आर द मेथड्स ऑफ वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन इन द केस ऑफ फ्यूनेरिया. Now we will discuss about the sexual reproduction in the case of funaria, that is very important for your examination point of view. So funaria is monoecious, that is male and the female reproductive structures develop on the different branches of the same plant. Funaria ka sexual reproduction bahut important hai aapke एग्ज़ाम्स के लिए. और फ्यूनेरिया एक मोनोइशियस प्लांट है, इट मीन्स दैट मेल एंड फीमेल रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स जो होंगे वो एक ही प्लांट के डिफरेंट ब्रांचेस पे ग्रो करेंगे. फर्स्टली वी विल टॉक अबाउट द एंथ्रीडियम. सो एंथ्रीडियम आर बेसिकली बॉर्न ऑन द एंथ्रीडियल ब्रांचेस. द एंथ्रीडियल ब्रांचेस इंक्लूड्स एंथ्रीडिया विच आर बॉर्न इन ग्रुप्स एंड आर सराउंडेड बाई पेरीगोनियल लीव्स. लार्ज नंबर ऑफ स्टेराइल मल्टी सेलुलर हेयर्स इंटरमिंगल विद द एंथ्रीडिया कॉल्ड एज द पैराफाइसिस. सो जो हमारा एंथ्रीडियम है वो ग्रुप्स में ग्रो करता है एंथ्रीडियल ब्रांच पे, ठीक है, और एंथ्रीडियम को सराउंड करती हैं पेरीगोनियल लीव्स. एंथ्रीडियम एक स्पेशल टाइप्स की लीव से प्रोटेक्टेड रहते हैं, वो पेरीगोनियल लीव्स है. और एंथ्रीडियम के साथ साथ बहुत ही लार्ज अमाउंट में स्टेराइल थिन हेयर प्रेजेंट होते हैं, जो कि एंथ्रीडिया के चारों ओर या आसपास इंटरमिंगल होते हैं, उन्हें हम पैराफाइसिस कहते हैं. सो पैराफाइसिस का बेसिकली फंक्शन क्या है, व्हाट इज़ द फंक्शन ऑफ पैराफाइसिस विद इन द एंथ्रीडियल ब्रांच. द पैराफाइसिस कंटेन द क्लोरोप्लास्ट, सो दे परफॉर्म द फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी. द सेकेंड वन इज दैट दे प्रोटेक्ट द एंथ्रीडिया अगेंस्ट लॉस ऑफ वाटर बाय ट्रांसपिरेशन. हाउ How they protect the anthridia? They hold water between them by the capillary action and secrete a mucilaginous substance which helps in liberation of antherozoids. So there are basically three functions of paraphysis. First one is they contain chloroplast, so they perform photosynthetic activity. Second one is they protect the antheridia from transpiration by holding water. And the third one is they secrete a mucilaginous substance which helps in the liberation of antherozoids. So these are the three basic important functions of the paraphysis within the antheridial branch. सो अगर हम एंथ्रीडियल ब्रांच की बात करें, सो एंथ्रीडियल ब्रांच में हमारा एंथ्रीडियम के ग्रुप्स प्रेजेंट होंगे, उनको सराउंड करते हुए स्पेशल टाइप की लीव्स प्रेजेंट होगी जिन्हें हम पेरीगोनियल लीव्स बोल लें.
उनके बीच बीच में एंथ्रीडिया के बीच बीच में स्मॉल थिन हेयर प्रेजेंट होंगे जिन्हें हम पैराफाइसिस कह रहे हैं। पैराफाइसिस के तीन बेसिक फंक्शंस है, फर्स्टली उसमें क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है इसलिए वो फोटोसिंथेसिस कर सकते हैं। सेकेंड, वो वाटर को रोकने का काम करते हैं कैपिलरी एक्शन के थ्रू, जिसकी वजह से एंथ्रीडिया से वाटर का लॉस नहीं होता है, ट्रांसपिरेशन कम हो जाता है। और तीसरा, पैराफाइसिस ऐसे म्यूसिलजीनस सब्सटेंस सिक्रेट करते हैं जिसकी वजह से एंथेरोजॉइड्स के लिब्रेशन में, रिलीज होने में हेल्प मिलती है। सो ये बेसिकली ओवरऑल हमारा की पॉइंट्स हैं एंथ्रीडियल ब्रांच के। सो दिस इज द डायग्राम ऑफ द एंथ्रीडियल हेड इन द लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। सो दिस इज बेसिकली द एंथ्रीडियल हेड दैट कंसिस्ट ऑफ लार्ज नंबर ऑफ एंथ्रीडिया विच आर प्रेजेंट देयर। दीज एंथ्रीडिया इंटरमिंगल विद द लॉन्ग मल्टी सेलुलर हेयर्स विच आर कॉल्ड एज द पैराफाइसिस। दे कंटेन क्लोरोप्लास्ट, दे हेल्प इन रिडक्शन ऑफ ट्रांसपिरेशन एंड दे बेसिकली सेक्रेट अ म्यूसिलजीनस सब्सटेंस दैट हेल्प इन लिबरेशन ऑफ द एंथेरोजॉइड्स। These anthridia along with the paraphysis are protected by special types of leaves which are called as the perigonial leaves, and this is the structure of a single anthridium. As you can see in this diagram, it consists of a stalk, a jacket and a operculum at the tip. So this is the structure of the anthridium along with the anthridial head. अगर हम बात करें फ्यूनेरिया में एंथ्रीडियल के स्ट्रक्चर की, सो ये बेसिकली एंथ्रीडियल हेड का स्ट्रक्चर है जिसमें एंथ्रीडिया प्रेजेंट है अलोंग विद द पैराफाइसिस जो कि स्टेराइल हेयर्स है, जो जिनमें बेसिकली क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है जो ट्रांसपिरेशन को कम करने का काम करते हैं, म्यूसिलजीनस सब्सटेंस सेक्रेट करते हैं जिनकी वजह से एंथेरोजॉइड्स का लिब्रेशन आसानी से हो सकता है, और ये पूरे पैराफाइसिस और एंथ्रीडिया थिन लीव्स से सराउंडेड हैं जिन्हें हम पेरिगोनियल लीव्स कह रहे हैं। ये एक सिंगल एंथ्रीडियम का डायग्राम है जिसमें स्टॉक, जैकेट और उपरकुलम प्रेजेंट है। सो ये बेसिकली डायग्राम है हमारा सिंगल एंथ्रीडियम का। Now we will discuss about the development of Anthridium. Funeria के केस में Anthridia का development कैसे होता है, उनके steps को हम लोग diagrammatic representation के through देखेंगे। So firstly, there is an Anthridial initial that basically divides transversely to give rise to two cells. One is the outer cell and the other one is the basal cell. Basal cell basically forms the stalk of the anthridium, and this outer cell undergoes one or more transverse division to form a 2-4 celled filament. The apical cell or the terminal cell of this 2-4 cell filament will divide by two vertical divisions to give rise to an apical cell with two cutting faces. These are the two cutting faces of the apical cell. This apical cell cuts off cells in two rows and give rise to such type of structure. The upper 3-4 cells basically divide by diagonal vertical division to give rise to such type of structure, and after further division it will give rise to the peripheral jacket cells and the central primary androgonial cells. This will later form the jacket and the androgonial cells of the anthridium along with the stalk. The stalk is formed from the basal cell. So these are the steps for the development of the anthridium, and basically what will be the overall structure of the anthridium. The anthridium will consist of a jacket. The apical cell of the anthridium is called as the operculum that basically helps in the liberation of the antherozoids. In the center we will have androgonial cells, and at the base there is stalk of the anthridium.
The androgonial cells contain androcyte mother cells. These androcyte mother cells contain two androcytes, and these androcytes undergo division to form biflagellated antherozoites, which are liberated. These are the biflagellated antherozoites. So these are basically the steps of the development of antheridium in the case of Funaria. So agar hum Funaria ki baat kare to Funaria ke case mein antheridium ka development kis tarike se hota hai uske steps dekh lete hain. Sabse pehle ek antheridial initial cell hoti hai. ये एंथ्रीडियल इनिशियल सेल ट्रांसवर्सली डिवाइड करके दो सेल बनाती है, एक आउटर सेल एक बेसल सेल. ये बेसल सेल एंथ्रीडियम का स्टॉक बनाती है, जबकि आउटर सेल में जब फर्दर ट्रांसवर्स डिवीजन होंगे तो उसकी वजह से 2 to 4 सेल्ड फिलामेंट बनेगा. ये 2 to 4 सेल्ड फिलामेंट है जिसका जो टर्मिनल सेल है, जो टिप पे जो सेल है, वो वर्टिकली डिवाइड करके एक एपिकल सेल बनाएगा विथ 2 कटिंग फेसेस. ये 2 कटिंग फेसेस हैं एपिकल सेल के. एपिकल सेल इस तरीके से डिवाइड करता है कि ये दोनों रोज में सेल्स को कट करता हुआ चलता है. एक सेल इस रो में बनेगा, फिर एक सेल इस रो में बनेगा. सो इस तरीके से डिवीजन होते होते कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर दिखाई देता है. इसमें भी और डिवीजन्स होते जाएंगे, और जो ऊपर के 3 to 4 सेल्स हैं वो डायगनली डिवाइड करके कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर बनाएंगे कि जो पेरिफेरल सेल्स होंगे वो जैकेट सेल्स हैं, और जो सेंट्रल सेल्स हैं वो एंड्रोगोनियल सेल्स हैं. जिनसे किस चीज़ का फॉर्मेशन होगा, जैकेट सेल से एंथ्रीडियम के जैकेट का फॉर्मेशन होगा, और जो एंड्रोगोनियल सेल्स हैं उनसे एंड्रोगोनियल सेल्स का फॉर्मेशन होगा. और बेस पे स्टॉक जो मौजूद है वो तो पहले से ही बन चुका होगा, किससे, बेसल सेल से. सो ये बेसिकली स्ट्रक्चर है आपके एंथ्रीडियम का, जो कि फाइनल फर्दर डेवलपमेंट के टाइम पर कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाएगा, जिसमें आउटर मोस्ट लेयर है जैकेट की, टिप पे जो सेल है वो ओपरकुलम है जो कि एंथेरोजोइट्स के लिब्रेशन में हेल्प करेंगे, सेंटर में एंड्रोगोनियल सेल्स हैं, एंड्रोसाइट मदर सेल प्रेजेंट हैं, एंड्रोसाइट मदर सेल से 2 एंड्रोसाइट बनेंगे जो कि डिवाइड करके बाईफ्लैजिलेटेड एंथेरोजोइट्स का फॉर्मेशन करते हैं. ये बाईफ्लैजिलेटेड एंथेरोजोइट्स कुछ इस तरीके के दिखते हैं, 2 फ्लैजिला हैं ये इनके. सो ये बेसिकली स्टेप्स हैं हमारे एंथ्रीडियम के डेवलपमेंट के. सो डिहिसेंस ऑफ द एंथ्रीडियम बेसिकली कम्स इन कॉन्टैक्ट विथ वाटर. वॉट हैपन्स, द इनर एंड द आउटर वॉल ऑफ द ओपरकुलर सेल्स एब्जॉर्ब वाटर, स्वेल्स अप, इट बर्स्ट, द एंड्रोसाइट गेट लिबरेटेड, एंड the membranous wall of the androcyte dissolve out and antherozoites are liberated. So basically the dehiscence of antheridium mainly takes place because of the opercular cells. So opercular cells play an important role in the liberation of the antherozoites. एंथ्रीडियम का डिहिसेंस किस तरीके से होता है, जब एंथ्रीडियम वाटर के या मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में आता है, क्योंकि ये ब्रायोफाइट है और ब्रायोफाइट में वाटर इज़ एसेंशियल फॉर ईच एंड एवरी स्टेप. सो एंथ्रीडियम जैसे ही वाटर के कॉन्टैक्ट में आता है, उसमें जो ओपरकुलर सेल्स हैं वो वाटर एब्जॉर्ब करते हैं, स्वेल हो जाते हैं और बर्स्ट हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो एंथ्रीडियम में एंड्रोसाइट सेल्स प्रेजेंट हैं वो बाहर की ओर निकल जाते हैं. उसके बाद उस एंड्रोसाइट की जो मेम्ब्रेन होती है वो डिसॉल्व हो जाती है, और उससे बाईफ्लैजिलेटेड एंथेरोजोइट लिब्रेट हो जाते हैं. तो इस तरीके से एंथ्रीडियम का डिहिसेंस होता है, जिससे कि एंथेरोजोइट लिब्रेट हो जाते हैं. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट आर्चिगोनिया. सो इन द केस ऑफ आर्चिगोनिया, वी हैव आर्चिगोनियल ब्रांच दैट आर बेसिकली बॉर्न इन ग्रुप्स सराउंडेड बाई पेरिकीटियल लीव्स एंड पैराफाइसेस आर प्रेजेंट इंटरमिंगलिंग विद इन द आर्चिगोनिया.
जैसा कि हमने एंथ्रीडियम के केस में डिस्कस किया था, सेम आर्चिगोनिया में भी उसी तरीके का है। आर्चिगोनिया ग्रुप में प्रेजेंट है, पेरिकीटियल लीव से सराउंडेड है और आर्चिगोनिया के बीच बीच में पैराफाइसिस प्रेजेंट है। सो दिस इज बेसिकली द डायग्राम ऑफ द आर्चिगोनियल हेड इन द लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन। एज वी ऑल नो दैट द आर्चिगोनिया आर प्रेजेंट इन ग्रुप्स, दीज आर सराउंडेड बाई स्पेशल टाइप ऑफ लीव्स कॉल्ड एज द पेरिकीटियल लीव्स एंड इंटरमिंगलिंग विद द आर्चिगोनिया आर स्टराइल हेयर्स विच आर कॉल्ड एज द पैराफाइसिस। सो दिस इज द डायग्राम ऑफ अ सिंगल आर्चिगोनिया दैट बेसिकली कंसिस्ट ऑफ अ कवर सेल, अ नेक, अ वेंटर इज ऑल्सो देयर, देयर इज अ वेंटर कैनाल सेल एंड एन एग इज प्रेजेंट इन द सेंटर। सो दिस इज द डायग्राम ऑफ द आर्चिगोनियम। फ्यूनेरिया के केस में जो आर्चिगोनियल हेड है उसमें आर्चिगोनिया ग्रुप्स में प्रेजेंट होंगे, उनको सराउंड करते हुए पेरिकीटियल लीव प्रेजेंट है और उनके बीच बीच में स्मॉल थिन स्टराइल हेयर्स प्रेजेंट हैं जो कि पैराफाइसिस है। आर्चिगोनिया के स्ट्रक्चर की बात करें तो कुछ इस तरीके का उसका स्ट्रक्चर होगा, एक लॉन्ग इलोंगेटेड नेक प्रेजेंट है, वेंटर प्रेजेंट है, कवर सेल्स है, वेंटर कैनाल सेल है और एग है। सो ये बेसिकली फ्यूनेरिया के आर्चिगोनियल हेड और आर्चिगोनिया का डायग्राम है। नाउ वी विल डिस्कस अबाउट द डेवलपमेंट ऑफ द आर्चिगोनियम। सो इन द केस ऑफ आर्चिगोनियम देयर इज एन आर्चिगोनियल इनिशियल दैट अंडरगोज डिवीजन टू फॉर्म अ अपर सेल एंड द लोअर सेल। लोअर सेल विल फॉर्म द बेसल पार्ट ऑफ आर्चिगोनियम एंड द अपर सेल विल डिवाइड इन सच अ वे सो एज इट विल फॉर्म एन एपिकल सेल। द एपिकल सेल विल डिवाइड टू फॉर्म सेल्स इन द टू रोज which will further divide. The apical cell will further divide in such a way that it will give rise to an axial cell, a central axial cell and a peripheral cell. The peripheral cell will form the jacket of the archegonium and the axial cell will further divide to form two cells, primary cover cell and the central cell. The axial cell will divide to form primary cover cell and the central cell. So the central cell later on divides to form primary neck canal cell and primary venter canal cell. The primary cover cell will form cover cells of the archegonia, primary neck canal cell will form the neck canal cell, primary venter canal cell will divide further to form a venter canal cell and an egg. So this is the final structure of the archegonia in which you will have the cover cells, a long neck, long neck canal cells, venter canal cells and egg is also present in the center along with the venter. So this is the development of the archegonium in the case of funaria. Funaria ke case mein jo archegonium ka development hota hai wo archegonial initial cell se hota hai. Archegonial initial cell do cell mein divide hogi, upper cell aur lower cell. Okay, लोअर सेल आर्चिगोनियम का बेसल पार्ट बनाएगी। अगर आप ये स्टेप्स देखो तो एंथ्रीडियम की तरह ही सेम स्टेप्स है, थोड़े से ही चेंजेस हैं इसमें। लोअर सेल आर्चिगोनिया का बेसल पार्ट बनाएगी और अपर सेल फर्दर डिवाइड होके एपिकल सेल बनाएगी। ये एपिकल सेल डिवाइड होके और इलोंगेटेड स्ट्रक्चर बनाएगी और उसके बाद फाइनल में एपिकल सेल डिवाइड होके सेंट्रल एक्सियल सेल बनाएगी और दूसरा पेरिफेरल सेल बनाएगी। ओके, एपिकल सेल डिवाइड होके सेंट्रल एक्सियल सेल बनाएगी और पेरिफेरल सेल बनाएगी। पेरिफेरल सेल से जैकेट का फॉर्मेशन होगा एंथ्रीडिया के, और एक्सियल सेल डिवाइड करके दो सेल बनाएगी, प्राइमरी कवर सेल और सेंट्रल सेल। सेंट्रल सेल फिर से डिवाइड होके प्राइमरी नेक कैनाल सेल और प्राइमरी विंटर कैनाल सेल बनाएंगे।
प्राइमरी कवर सेल से कवर सेल्स, प्राइमरी नेक कैनाल सेल से नेक कैनाल सेल्स बनेंगे, प्राइमरी विंटर कैनाल सेल फर्दर डिवाइड होके विंटर कैनाल सेल और एग का फॉर्मेशन करेगी। सो इस तरीके से फ्यूनेरिया में आर्चिगोनिया का डेवलपमेंट होता है। Now we will discuss about the fertilization in the case of Funaria. So what happens? The rain or water bursts the operculum of the antheridium. The antherozoids are released. We have already discussed it earlier in the dehiscence of antheridium. These antherozoids are transferred by rain or by insects to the archegonial head. Okay, these antherozoids are transferred by rain or by insects. What happens in the archegonium? In the archegonium, the neck canal cells and the winter canal cells disintegrate to form a mucilaginous mass that will absorb water, and a clear passage is created so that the antherozoid can pass through the area. That mucilaginous mass will contain certain types of sugars that will attract the antherozoid towards itself. So that is the chemotactic. So the chemotactic substances attract the antherozoids toward itself, and one antherozoid fuses with the egg to form a diploid zygote. So that is the process of fertilization, in which one antherozoid fuses with the egg to form a diploid zygote. The process of fertilization stimulates the winter wall, and it divides to form a calyptra. Calyptra is the protective covering of the capsule that protects the capsule. सो अगर हम बात करें फर्टिलाइजेशन की, तो सबसे पहले रेन और वाटर की वजह से जो एंथ्रीडिया का उपरकुलम है वो बर्स्ट हो जाता है, एंथेरोजोइट्स रिलीज़ हो जाते हैं। ये डिहिसेंस ऑफ एंथ्रीडियम में हम पढ़ चुके हैं। अब ये एंथेरोजोइट्स तो रिलीज़ हो गए, अब आर्चिगोनिया में क्या सिचुएशन है? आर्चिगोनिया में नेक कैनाल सेल और विंटर कैनाल सेल डिसइंटीग्रेट हो जाते हैं, जिसकी वजह से एक म्यूसिलेजिनस मास प्रोड्यूस होने लगता है, और वो जो पूरा आर्चिगोनिया का एरिया है वहाँ पे एक क्लियर पैसेज क्रिएट हो जाता है, क्योंकि नेक कैनाल सेल और विंटर कैनाल सेल डिसइंटीग्रेट हो गए हैं। तो जो म्यूसिलेजिनस मास सेक्रेट हुआ है वो कीमोटैक्टिक सब्सटेंस से मिलके बना है, जो कि एंथेरोजोइड्स को अट्रैक्ट करता है। ये एंथेरोजोइड्स एग से फ्यूज करके एक डिप्लॉइड जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं। सो दैट इज़ द प्रोसेस ऑफ फर्टिलाइजेशन, जिसमें एक एंथेरोजोइड एक एग से फ्यूज करके डिप्लॉइड जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस की वजह से जो विंटर आर्चिगोनिया का जो विंटर होता है उसकी वॉल एक प्रोटेक्टिव कवरिंग बना लेती है, जिसे हम कैलिप्ट्रा कहते हैं। So now the sporophyte. So after fertilization, a zygote is formed. That zygote divides transversely to form upper epibasal cell and lower hypobasal cell. Both of these cells divide and give rise to a apical cell. So the epibasal cell will form the capsule and upper part of seta, and the hypobasal cell will form the remaining part of seta and the foot. So the cells divide and form outer amphithecium and the inner endothecium, from which further development of the sporophyte takes place. सो फ्यूनेरिया में जो स्पोरोफाइट का डेवलपमेंट होता है वो जाइगोट से होता है। जाइगोट ट्रांसवर्सली डिवाइड करके दो सेल बनाता है, अपर एपिबेसल सेल एंड लोअर हाइपोबेसल सेल। इन दोनों सेल से
एक एक एपिकल सेल का फॉर्मेशन होगा जो कि आगे डिवाइड करके स्पोरोफाइट का के कुछ पार्ट्स का फॉर्मेशन करेंगे। सो जो अपर एपिबेसल सेल है उससे हमारा कैप्सूल एंड अपर पार्ट ऑफ सीटा बनेगा, और जो लोअर हाइपोबेसल सेल है उसके एपिकल सेल से जो सीटा का रिमेनिंग पोर्शन है और फुट है उसका फॉर्मेशन होगा, और ये सेल्स और डिवाइड करके आउटर एम्पीथीशियम और इनर इंडोथीशियम का फॉर्मेशन करते हैं, जिनसे डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स का फॉर्मेशन होता है स्पोरोफाइट के। सो दिस इज द डायग्राम ऑफ द डेवलपमेंट ऑफ द स्पोरोफाइट। द जायगोट विल डिवाइड इनटू टू सेल, एपिबेसल सेल एंड द हाइपोबेसल सेल। बोथ ऑफ दीज सेल डिवाइड फर्दर टू गिव राइज टू एपिकल सेल इन द एपिबेसल सेल रीजन एंड एन एपिकल सेल इन द हाइपोबेसल सेल रीजन। फर्दर दीज सेल्स डिवाइड एंड गिव राइज टू डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कैप्सूल and different parts of the sporophyte of the funeria. So funeria ke case mein zygote do cell mein divide hoga, upper epibasal cell aur lower hypobasal cell. Ye cell divide karke apical cell ka formation karenge jo ki dono hi regions mein form honge. To jo epibasal cell mein upar ki aur apical cell hai usse capsule aur सीटा का फॉर्मेशन होगा, और जो नीचे वाला एपिकल सेल है उससे रिमेनिंग पार्ट ऑफ सीटा और फुट का फॉर्मेशन होता है फ्यूनेरिया के स्पोरोफाइट के लिए। सो दिस इज़ द स्ट्रक्चर ऑफ द मैच्योर स्पोरोफाइट ऑफ फ्यूनेरिया। फ्यूनेरिया बेसिकली कंसिस्ट ऑफ फुट, सीटा एंड कैप्सूल, एंड वी विल डिस्कस अबाउट इट्स स्ट्रक्चर इन डिटेल। सो बेसिकली फुट इज अ डैगर लाइक conical structure that is embedded in the archegonial branch. Seta is basically a long cylindrical structure that supports the capsule. So it basically consists of a central conducting strand that helps in transport of water and nutrients. So this is the central conducting strand that helps in transport of water and nutrients to the capsule. And the seta consists of a cortex of thick walled cells. Then we will have capsule. The whole structure is the capsule. The capsule is oblique and bright orange in color, and it has three basic distinct regions. First one is the apophysis. The basal sterile part of the sporophyte is the apophysis, which consists of loosely arranged chlorophyllous cells, and in this case the epidermis is interrupted by the stomata. So the presence of chlorophyllous cells in the region of apophysis indicates that the sporophyte is partially dependent upon the gametophyte. Next portion is the theca. So the theca, the middle part of the capsule is the theca, which lies between the apophysis and the opercular region. So theca basically consists of a central sterile portion which is called as the columella. The columella is the cylindrical portion with parenchymatous cells. The end of the cone shaped end of the columella projects into the operculum cavity. It basically provides water and nutrients. Columella provides water and nutrients. Then around the columella there is two sets of the spore sac which contains spores. Then we have air spaces are there along the spore sac, which are bounded by thin filamentous structure which are called as the tubercle. We will have a capsule wall which is 2 to 3 layered, which is thin walled parenchymatous cells. The outermost layer of the capsule is epidermis. Next to the epidermis is 2 to 3 layered hypodermis, and
next to the hypodermis we will have 2 to 3 layer of the chlorenchymatous cells or chlorophyllous cells are also there. So these are the chlorophyllous cells. Next is the apical region of the capsule. The apical region of the capsule basically consists of a rim that supports the operculum and the annulus. Then we will have an operculum. Operculum is a lid like structure that is present over the conical end of the columella, and there is a ring of annulus that basically helps in dehiscence of the capsule. Then we will have a layer of peristome over the conical region of the columella. The peristome consists of 2 rings of the peristomial teeth, which are made up of cuticle. These are 16 in number. The outermost peristomial teeth has transverse thickening bands. Then the dehiscence of the capsule takes place and the spores are released. So funaria ke sporophyte ka structure hai jisme foot seta aur capsule present hota hai. Foot ek bulbous region hai jo ki archegonial head se connected hai. Seta ek elongated structure hai jisme ki conducting strand present hai jo ki water aur nutrients ke conduction mein help karta hai. Uske baad hamara capsule ka portion hai jisme 3 main regions aate hai. Pehla hai apophysis. Apophysis thin parenchymatous cell se milke bana hua hai aur isme कुछ क्लोरेनकाइमेटस सेल्स भी प्रेजेंट हैं, जिसकी वजह से ये इंडिकेट करता है कि स्पोरोफाइट पार्शियली डिपेंडेंट होता है गैमेटोफाइट पे फूड और न्यूट्रिशन के लिए, क्योंकि इसके पास इसके खुद के क्लोरोफिलस सेल्स हैं तो ये फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी कर सकता है. और एपोफाइसिस का जो एपिडर्मिस है उसमें स्टोमेटा प्रेजेंट है. उसके बाद का जो रीजन है वो है थीका, जिसमें कुछ पार्ट्स हैं सेंट्रल कॉलोमेला, सेंट्रल स्ट्राइड कॉलोमेला दैट हेल्प्स इन कंडक्शन ऑफ न्यूट्रिएंट्स. और उसके बाद कॉलोमेला के दोनों तरफ स्पोर सैक प्रेजेंट है जिसमें कि स्पोर्स प्रेजेंट होते हैं. स्पोर सैक के बाद एयर स्पेस प्रेजेंट है जिसमें कि ट्रांसवर्स सेप्टम प्रेजेंट है, जिन्हें हम ट्रोबैक्यूली बोलते हैं. आउटर मोस्ट जो कैप्सूल वॉल है उसमें 3 लेयर प्रेजेंट हैं, आउटर एपिडर्मिस, 2 लेयर्ड हाइपोडर्मिस और क्लोरेनकाइमेटस सेल्स. उसके बाद आता है एपिकल रीजन. एपिकल रीजन जो हमारा है उसमें टिप पे कैप लाइक उपरकुलम प्रेजेंट है और साइड में एनुलस प्रेजेंट है. एनुलस ही हमारा कैप्सूल है उसके डिस्पोजल में हेल्प करता है. उपरकुलम के नीचे जस्ट एक लेयर प्रेजेंट है पेरिस्टोम की, जिसमें 2 रिंग प्रेजेंट होती है पेरिस्टोमियल टीथ की. ये क्यूटिकल से बने हुए पेरिस्टोमियल टीथ होते हैं. जो आउटर रिंग होती है उसमें थिकनिंग बैंड्स प्रेजेंट होते हैं, ये भी हमारा स्पोर्स के डिस्पोजल में हेल्प करते हैं. सो ये बेसिकली स्ट्रक्चर है हमारे फ्यूनेरिया के कैप्सूल का. सो दिस वन इज़ द स्ट्रक्चर ऑफ द मैच्योर कैप्सूल दैट शोज द प्रेजेंस ऑफ पेरिस्टोमियल टीथ. सो दीज आर द रिंग ऑफ फर्स्ट रिंग ऑफ पेरिस्टोमियल टीथ दैट कंसिस्ट ऑफ 16 टीथ. So this is the transverse section that shows the outer ring of the peristomial teeth. These are the thickening bands, and this is the outer and inner peristomial teeth. These are the outer ring of the peristomial teeth, and this one is the inner peristomial teeth. So peristomial teeth ka experiment aap logon ne apne practicals mein bhi kiya hoga. Funeria ke peristomial teeth nikalne ke liye practical examinations mein bhi aata hai. सो जो फ्यूनेरिया का जो पेरिस्टोमियल टीथ है उसमें 2 रिंग प्रेजेंट होते हैं पेरिस्टोमियल टीथ में, आउटर रिंग और इनर रिंग. दोनों ही रिंग में 16 टीथ प्रेजेंट होते हैं. जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है आउटर रिंग का, उसमें थिकनिंग बैंड्स प्रेजेंट होते हैं. आउटर रिंग और इनर रिंग एक दूसरे से ओवरलैप करते हैं. और डिहिसेंस किस तरीके का होता है? मॉइस्चर की वजह से डिहिसेंस होता है. डिहिसेंस होने के लिए जो सारे टिश्यूज़ होते हैं कैप्सूल के वो ड्राई हो जाते हैं. ओपरकुलम जो होता है वो ब्लो अप हो जाता है, एनुलस रप्चर हो जाएगा, जिसकी वजह से ओपरकुलम हट जाता है और सिर्फ ये पोर्शन दिखाई देगा जो हमारा
पेरिस्टोमियल रिंग है, आउटर पेरिस्टोमियल रिंग। फिर ये पेरिस्टोमियल जो टीथ होते हैं ये हाइग्रोस्कोपिक इन नेचर होते हैं, ये जैसे ही मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में आते हैं ये बाहर की ओर बेंड हो जाते हैं, जिसकी वजह से इनमें स्लिट यानी कि गैप क्रिएट हो जाता है। आप देख रहे हो यहाँ जो टीथ प्रेजेंट है, पेरिस्टोमियल टीथ, इसमें गैप प्रेजेंट है। सो जैसे ही ये मॉइस्चर के कॉन्टैक्ट में आते हैं ये मूव करते हैं, जिनकी वजह से ये जो गैप होता है ये बड़ा हो जाता है और इनसे स्पोर्स बाहर की तरफ आ जाते हैं। सो इस तरीके से स्पोर्स का लिब्रेशन होता है, कैप्सूल का डिसेंस होता है फ्यूनेरिया के केस में। उसके बाद ये स्पोर जर्मिनेट करते हैं और जर्मिनेट करके नए गैमेटोफिटिक प्लांट का फॉर्मेशन होता है। सो द फाइनल स्टेप इन द लाइफ साइकिल ऑफ फ्यूनेरिया इज़ द जर्मिनेशन ऑफ स्पोर। द स्पोर बेसिकली जर्मिनेट्स इन दिस मैनर एंड इट विल गिव राइज टू टू डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्रांचेस, क्लोरोनीमल ब्रांचेस एंड द राइजोइडल ब्रांचेस। द राइजोइडल ब्रांचेस विल गिव राइज टू अ राइजोइड एंड द क्लोरोनीमल ब्रांचेस विल डिवाइड एंड इट विल गिव राइज टू प्राइमरी एंड सेकेंडरी प्रोटोनीमा कंटेनिंग द बर्ड्स। These buds will develop and it will give rise to a new gametophytic plant. So in this way the life cycle of Funaria gets completed. Thank you so much. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। थैंक यू।